हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो आज के इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे मीफा स्पीकर की। तो चलिए इसका बॉक्स ओपन करते हैं। बॉक्स खोलने पे सबसे पहले हमें मीफा की ब्रांडिंग दिखती है यहाँ पे, और ये है हमारा फाइनल स्पीकर। तो इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। इसके अंदर सबसे पहले हमें मिलती है ऑक्स, जो कि है येलो कलर की, और इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और ये एक स्ट्रैप है, और ये है चार्जिंग केबल। ये भी येलो कलर की है, इसकी क्वालिटी भी अच्छी है। इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, और ये एक बहुत छोटा साइज़ का है। आप देख सकते हैं मेरे हाथ पे पूरा फिट आ रहा है। और ये पूरा कपड़े से बना हुआ है इसका आगे का, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये है ब्रांडिंग मीफा की। और नीचे साइड पे ये दो चीज़ें दे रखी हैं, इसको हम ऐसे करके चिपका सकते हैं। जैसे ये फ़ोन की ये स्क्रीन है, इस पर मैं ऐसे करके इसको चिपका सकता हूँ। ये आप देख सकते हैं, चिपक जाता है। तो चलिए इसको जल्दी से पेयर कर लेते हैं। तो इसकी आवाज़ काफ़ी अच्छी है, लाउड भी है, और इसमें बेस पकड़ने पे फील होती है कि हाँ चलो, स्पीकर में बेस बहुत अच्छी है। तो चलिए जल्दी से इसका हम वाटर टेस्ट भी कर लेते हैं। तो इसका वाटर टेस्ट कर लेते हैं। पहले इसकी फुल वॉल्यूम कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं मैंने इसको पानी में रखा हुआ है और इसके अंदर हम थोड़ा पानी भर भी देते हैं। तो अब हम इसको बजा के देखते हैं। अब इसके अंदर कितना पानी तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में। बाय।